हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय चैनल आर्किटेक्ट। आप लोग कैसे हो? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस, बहुत सर्दी पड़ रही थी, ये तो आपको पता ही होगा। तो और बहुत वेदर भी बहुत ख़राब है और फॉग भी बहुत पड़ रहा है, तो मम्मा तो बाहर जाने देंगी नहीं, और अगर बाहर जाऊंगी भी तो मम्मा गुस्सा करेंगी। तो फिर मैंने सोचा मैं क्या करूं। फिर मैंने सोचा अपनी कार का रिव्यू कर देती हूँ। फिर तो वेयर इज माई कार, वेयर इज माई कार, वेयर इज माई कार, वेयर इज माई कार, हियर इज माई कार। गाइस, ये है मेरी कार, ये जो कि गो फ्लीटो कंपनी के। वैसे हम लोगों को कंपनी से क्या करना है। यहाँ पे इसके फंक्शंस लिखे हुए हैं। ये फंक्शंस हैं इसके बैकवर्ड, फॉरवर्ड, टर्न राइट, टर्न लेफ्ट और लाइट, जो कि रेड कलर की है गाइस। और गैस करिए इसके फीचर्स कैसे होंगे। गाइस कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसके फीचर्स कैसे हैं। चलो अब इसको ओपन करते हैं। ये है मेरी कार, ये है इसका रिमोट और ये है ये कार। गाइस, आपको पता है ये मुझे बहुत अच्छी लगती है क्योंकि ये रेड कलर की है और रेड कलर तो मेरा फेवरेट है, तो इसलिए मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो ये है इसका फ्रंट, जो यहाँ पे 2 LEDs दी गई हैं। गाइस गेस करिए LEDs कैसी होंगी। ये है वाइट कलर की। गाइस बैक में भी 2 LEDs दी गई हैं रेड कलर की, क्योंकि इसका कलर ही रेड है इसलिए वो तो रेड कलर की है ना। और यहाँ पे डिग्गी दी गई है इसकी, और यहाँ पे ये डोर दिए गए हैं। इसके अंदर भी एक LED दी गई है। गाइस ये गैस करिए कि कैसे ये LED कौन से कलर की होगी। सो गाइस, ये है इसका रिमोट। यहाँ पे अगर हम इसको फ्रंट में कर देंगे तो यहाँ पे ये फॉरवर्ड में चली जाएगी, अगर हम इसको बैक में कर देंगे तो ये बैकवर्ड में चली जाएगी, और ये यहाँ पे इसमें इसको लेफ्ट कर देंगे तो ये लेफ्ट में चली जाएगी, यहाँ पे इसको राइट कर देंगे तो ये राइट में चली जाएगी। और ये है इसका इसके जिससे जो डोर ओपन क्लोज होते हैं ना, वो और डिग्गी भी ऐसे। आपको अभी एक चीज़ नहीं बताई थी ना मैंने, ये कि ये जो डिग्गी है ये रिमोट से ही ओपन क्लोज होती है, और इसके डोर्स भी, क्योंकि ये फुल्ली रिमोट कंट्रोल है। सो गाइस चलो इसको ओपन करके बताते हैं। गाइस अब ये आपको पता है कैसे ऑन होती है। इसको हम ऐसे करके यहाँ पे 1 स्लाइड जो मारेंगे ना तो इसको यहाँ से ऑन हो जाएगी। तो ये है यहाँ पे ब्लू कलर की लाइट है ये। सो गाइस चलो अब इसको चलाते हैं। गाइस ये थोड़ी बैटरी वीक होने की वजह से चल नहीं पा रही, इसलिए इसको पुश करके चलाना पड़ रहा है। और ये है इसके डोर्स। वाह कितने अच्छे लग रहे हैं। पता है गाइस, ये मेरे मम्मा डैडी ने दिलाई थी ये कार। ये तो जब मैं ग्वालियर गई तो मम्मा बोली आपको कार चाहिए। मैंने बोला मम्मा मुझे सारे टॉयज, तो जैसे आपको पता ही होगा मुझे टॉयज तो अच्छे लगते ही हैं, इसलिए मैंने कहा कि वाह मुझे ये लेना है। तो वैसे ही मम्मा को तो पता तो है ही कि मुझे रेड कलर की कार बहुत अच्छी लगती है, इसलिए मम्मा ने मुझे ये दिलाई। सो ये था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको मेरी कार पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। आज का वीडियो इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और पता है सब्सक्राइब से क्या होता है? सब्सक्राइब से जो भी मेरे न्यू वीडियो आएंगे तो वो आप लोग देख सकते हो। तो जब तक के लिए अगले वीडियो में मिलते हैं। जब तक के लिए टाटा बाय बाय गाइस।